नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास है पल्सर 150। ये गाड़ी का जब हम सेल्फ मार रहे हैं तो कट कट की आवाज़ आ रही है, लेकिन सेल्फ से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। गाड़ी के अंदर ऐसा प्रॉब्लम है तो या तो इसका स्टार्टर ख़राब होगा, या तो स्टार्टर का रिले ख़राब होगा, या तो स्टार्टर रिले से जो स्टार्टर के पास वायर आया हुआ है बीच में कहीं टूटा होगा। अब इसमें क्या ख़राब है उसे हम कैसे चेक करेंगे, उसके लिए हमने टेस्टिंग बल्ब लिया है। ये देख सकते हैं, टेस्टिंग बल्ब का एक वायर हम कहीं बॉडी में अर्थिंग देंगे तो हमने यहाँ पे अर्थिंग दे दिया है। टेस्टिंग बल्ब का दूसरा वायर हम स्टार्टर के मेन वायर में लगाएंगे और स्टार्टर का बटन दबाएंगे। देख सकते हैं हम स्टार्टर का बटन दबा रहे हैं तो बल्ब जल रहा है, यानी करंट यहाँ स्टार्टर तक आ रहा है। अब कंफर्म हो गया, इसका स्टार्टर रिले सही है, वायरिंग भी सही है, स्टार्टर मोटर ख़राब है। अगर आपके पास टेस्टिंग बल्ब नहीं है तो स्टार्टर का वायर को इस तरह से निकाल लेना है, स्टार्टर बटन को दबा के रखना है और ये बॉडी में इस तरह से टच करना है तो देख सकते स्पार्क कर रहा है, यानी कि करंट यहाँ तक आ रहा है।